मैं फिर आ गया वापस। मैंने एक नई चीज़ का फिर इजाज़ किया है। पहले अदरक वाला पानी था, अब अदरक, गुड़ और पानी वो है। मैंने कहा इसका भी ज़रा देखें कैसा लगता है। मेरे पास एक चम्मच पानी है, धुआं निकलता हुआ। अब मैं इसको टेस्ट करूँगा, देखूँगा तो ये मुझे क्या फ़ायदा दे सकता है। ये उससे भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो पूरा काम कर रहा है यार। अगर किसी को इस तरीके से परेशानी है, गले में खिंच जलन, ऐसे पानी बनाओ और एक चम्मच पी लो, मज़ा आ जाएगा। अगर गले में जो, और ये मत सोचना कि तुमने ये पी लिया है तो अच्छा लगने लग गया, अब नहीं होगा। ये दवाई की तरह है, जितनी बार अगर इसे समय पर लिया जाए उतना अच्छा फ़ायदा करेगी। क्योंकि कोई चीज़ बस चुकी है, अब उसे निकालना है। निकालने के लिए उसे एक दिन में नहीं निकाल सकते, तो धीरे धीरे निकाल सकते हैं। ये दवाई और ऐसे निकल जाएगी, धीरे धीरे करके वो जगह साफ़ हो जाएगी और अच्छी हो जाएगी। क्योंकि जो खराश थी, जलन थी, वो एक दिन में नहीं हुई है, वो धीरे धीरे करके हुई है। तो वो भी इसी तरीके की दवाई तौर पे वो भी ठीक हो जाएगी। तो मैंने जो बताया उसमें कितनी सच्चाई है, कमेंट करके बताओ कि हाँ ऐसा हो सकता है। और घर पे एक बार ट्राई करके देखो, पक्का फ़ायदा ही मिलेगा। नुकसान की कोई चीज़ नहीं है। गुड़ है, अदरक है और पानी है गर्म, मतलब चाय का पानी। सोच रहे हो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? झूठ नहीं बोल रहा, मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, ये अदरक, गुड़ और पानी जैसा बताया था वैसे। अब ये मत सोचना ये लाल लाल हो गई तो चाय पत्ती नहीं है, गुड़ डालने के बाद ऐसे हो जाता है। तो इसी को मैं देखो ऐसे मैं करता था, ऐसे कर लेता था और ऐसे पीता था। अब के बाद अदरक के कुछ पीसीज आए हैं, चबाओ, खूब चबाओ। अदरक एंटीबायोटिक क्या कहते हैं उसे, मैं याद ही नहीं मेरे को। हाँ वही, जो भी कहते हैं वही है। कमेंट में लिख के बताओगे, मुझे याद आ जाएगा। उसमें काम करता है। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब इसका सेवन करोगे, एक तो एकदम साफ़ होगा और फिर जगह वो वापस भरेगी। साफ़ होगा फिर भरेगी। अगर ये प्रक्रिया चलती रही तो वो जगह परमानेंट साफ़ हो जाएगी। रोड के किनारे जिस तरह कब्जा होता है ना, एक दिन में नहीं हटता, बार बार हटाने पे भी नहीं हटता, समय समय पर हटाया जाता है तो हट जाता परमानेंट। जब उन्हें पता चल जाता है कि कोई फ़ायदा नहीं है अब यहाँ रोड घेरने का, निकल लो दूसरी जगह देखो, तो उसी तरीके से है। जैसे ही ये मेरे पेट में चले जाएंगे, सब पच जाएंगे जितने भी कीड़े हैं। और पचेंगे तभी जब इन्हें कुछ खाने को मिलेगा नहीं। लेकिन पेट भरा हुआ पहले से ही, और सुबह मल त्याग के लिए गया नहीं हूँ, आई नहीं। मेरी बात को समझो, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।